الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل يا ربي على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعجل لوليك الفرج يا كريم واجعل فرجنا بفرجه يا أرحم الراحمين توكلت على الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين عزيزان علم کلام کے درس میں علم کلام کے درس میں درس 104 علم الکلام درس 104 اس میں ہم نے کل عدل کی ڈیفینیشن بیان کی تو لیکن اس ڈیفینیشن سے پتہ چلا کہ عدل جو ہے عدل اس کے معانی وسیع ہیں وسیع معانی ہیں اور تو جب میں جب معنی کو استعمال کیا جاتا ہے ہمیشہ جمع کی صورت میں استعمال کیا جاتا ہے معانی معانی اس کے معانی بہت وسیع ہیں لیکن ہر صورت میں جو اس کا واضح ترین مصداق ہے مصداق واضح ترین مصداق مصداق ہے اس کی شکل صورت واضح ترین مصداق جو ہے یعنی کس صورت پر ہم اپلائی کریں گے اس کو اس کو مصداق کہتے ہیں اس صورت کو تو وہ واضح ترین مصداق کیا ہے وہ صرف ایک ہے اور وہ ہے ظلم اور عدوان عدوان بھی ایک ہی چیز ہے وہی ظلم ہی تعدی کرنا عدوان کا بھی وہی معنی ہے اور ظلم کے بھی وہی معنی ہے تو اس سے دوری جتنی زیادہ دوری ہوگی اتنا زیادہ آدمی عدل کے قریب ہوگا جب ٹوٹل دوری آ جائے گی ظلم و عدوان کی بالکل نہیں رہے گا تو اس وقت مکمل عدل کہہ سکتے ہیں مکمل عدل یہی ہے عادل یہ عادل شخص جو ہے یہ مکمل طور پر عادل ہے تو یہ تصور جو ہے کانسیپٹ جو ہے کہ جہاں بھی مختلف چیزوں میں ضد ہو کسی چیز کا کسی چیز کا ضد ہو جیسے کہ عدل اور ظلم سچ اور جھوٹ خدا اور شیطان ایک دوسرے کے ضد ازداد اپوزٹس جہاں کہیں بھی اپوزٹس کی جوڑی ہوتی ہے پیئرس جیسے ایموشنز میں لو اینڈ ہیٹ محبت اور نفرت سمجھ رہے نا سیاہی اور سفیدی دن کی سفیدی رات کی سیاہی یہ ایک دوسرے کے ازداد ہیں ضد ہیں ایک دوسرے کے اپوزٹس ہیں ان صورتوں میں ہمیشہ ایک سکیل ہوتا ہے اگر ہم ریاضی کے طور پر ان چیزوں کو ناپ لیں تو ایک سرا ایک اپوزٹ ہوتا ہے جیسے ہم مثال لیں گے خدا کی یہ ایک سرا ایک سرے پر مثال کے لیے اور دوسرا سرا ابلیس کا یا شیطان کا ٹھیک ہے کہ نہیں مثلا اس طرف ہم پہنچ گئے برابر خدا کے پاس پہنچ گئے ادھر پہنچ گئے خدا بچائے ابلیس کے پاس پہنچ گئے ٹھیک ہے گویا ریاضی کے طور پر میتھمیٹیکلی
हम कॉन्सेप्टलाइज क्या करते हैं, हम कहते हैं कहीं सेंटर पर बीच में अगर होंगे तो जितना फासला इस तरफ है उतना ही फासला इस तरफ भी है, उसको मसलन हम सिफर कहेंगे, ज़ीरो ज़ीरो कहेंगे। अब ये वाला साइड जो है डायरेक्शन, ये नेगेटिव की डायरेक्शन है, और ये वाली डायरेक्शन जो है ये पॉजिटिव डायरेक्शन। अगर यहाँ मोहब्बत रखेंगे, यहाँ नफरत रहेंगे, मोहब्बत वाला साइड पॉजिटिव होगा और नफरत वाला साइड नेगेटिव होगा। दिन की रोशनी और रात की जुल्मत, रोशनी वाला साइड पॉजिटिव होगा और रात की जुल्मत वाला साइड नेगेटिव होगा। हर चीज़ में ये पॉजिटिव नेगेटिव होता है। अदल का साइड पॉजिटिव है, जुल्म का साइड नेगेटिव है, और बीच में कहीं ज़ीरो होगा, ना उधर ना इधर। और इस तरफ जाएंगे, मिसाल के तौर पर 5 पॉइंट स्केल, 10 पॉइंट स्केल, इस तरफ भी उतने पॉइंट्स, इस तरफ भी। मसलन यहाँ 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7, इसी तरह यहाँ भी 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7। तो ये +1, +2, +3, +4, +5, +6, -1, -2, -3, -4, -5 और -6, ठीक है कि नहीं, समझ गए? अच्छा, ये इस तरह से पता करने से हमें क्या फ़ायदा है? हम कहते हैं जितना हम ज़ीरो से इस तरफ चलेंगे तो उतने पॉइंट्स खुदा के नज़दीक जाएंगे। अगर हमने ये 6 पॉइंट वाला स्केल और 6 और 6, 12 पॉइंट वाला स्केल बना दिया, तो जब हमारा +6 पर पहुँचेंगे, उसका मतलब है हम खुदा के बिल्कुल करीब पहुँच गए, हम सही मानों में खुदाई बन गए, हमें सही मानों में तकर्रुबी इलाही हासिल हो गया। लेकिन जितना आप इस तरफ चलेंगे उतना आप यहाँ से दूर होते जाएंगे। 1 पॉइंट यहाँ आ गया तो शैतान से कितने पॉइंट दूर हो गए? 7 पॉइंट। 2 पर पहुँच गए 8 पॉइंट, 3 पर 9, 4 पर 10, 5 पर 11, 6 पर 12। 12 के 12 पॉइंट हमने सिर्फ एक तरफ चले गए, हम खुदाई बन गए। और जो आदमी पहले गुनाह करता है वो इस साइड में सफ़र करता है। चंद एक गुनाह किए तो -1 तरफ चला गया, शैतान की तरफ गया, खुदा से दूर चला गया। गौर से समझ लीजिए, शैतान की तरफ 2 पॉइंट गया, खुदा से 6 और 2, 8 पॉइंट दूर हो गया। 3 पर आ गया 6 और 3, 9 पॉइंट दूर हो गया। 3 पर आ गया 4 पर आ गया 6 और 4, 10 पॉइंट पर, 10 पॉइंट खुदा से दूर हो गया। दूर होते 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 एक वक्त आता है कि वो मुकम्मल शैतान के कब्जे में चला जाता है। समझ आए कि नहीं? कि ये हर जगह अप्लाई करता है ये कॉन्सेप्ट। कितने पॉइंट स्केल हम मुकर्रर करें, ये फ़र्ज़ी होता है, मुकर्रर करना फ़र्ज़ करना है, लेकिन उस फ़र्ज़ करने में हमें ये निशान लगाने, पहले आप नमाज पढ़ेंगे, आप ज़ीरो से इधर को चले गए या वाई को, दाई को चले गए, आप दाई को चले गए। फिर मिसाल के तौर पर आपने शुरू किया नाफिला पढ़ना, आप और इस तरफ चले गए। आपने उसके बाद सलातुल लैल पढ़ना शुरू किया, एक और स्टेप आप अल्लाह की तरफ चले गए। फिर आपने झूठ बोलना, हसद करना, गैबत करना छोड़ दिया और खुदा के करीब हुए। इस तरह से मुख्तलिफ चीज़ों को नज़र में रखते हुए जितना आप बिल्कुल पाक होते जाएंगे, आखिर पर जो पाकी का आखिरी मुकाम होगा, तो उस वक्त क़ुर्ब इलाही मुकम्मल आपके पास आ गया, और उस हम कहेंगे आपके नफ्स की तहजीब हो गई। इसी को तहजीब नफ्स कहते हैं, इसी को तज़किए नफ्स भी कहते हैं। उसके बजाय आमतौर पर क्या होता है, आमतौर पर जो लोग खुदा को भूल जाते हैं, यानी जो ऊपर वाली लेवल है एग्जिस्टेंस की, रूहानी लेवल, वो भूल गए, उससे दूर हो गए, और खाली दुनियावी लेवल पर आप ऐबों के साथ, गुनाहों के साथ बाएं बाएं चलते गए, और एक वक्त ऐसा आया कि इबलीस ने आपके पूरे वजूद में खुदा बचाए अपना तसल्लुत जमाया, और जब जमाया फिर आदमी उसके पंजों में से बच नहीं सकता, क्योंकि बड़ा ज़बरदस्त खतरनाक दुश्मन है इंसान का। कौन? शैतान।
ठीक है कि नहीं। इसी तरह से जब आप मुकम्मल अदल पर आ जाएंगे, आप खुदाई बन गए या शैतानी, खुदाई बन गए, और अगर आप जुल्म व उदवान की तरफ चले गए तो आप खुदा बचाए शैतानी बन गए। तो इसलिए जुल्म व उदवान, जुल्म व उदवान से दूरी अदल, जुल्म जुल्म व उदवान से कुर्बत तो जुल्म, ठीक है कि नहीं। इसी तरह ईमान और कुफर अपोजिट्स, समझ गए मेरी बात कि नहीं। तो लिहाजा अदल जो है इसका वाज़ह तरीन मिसदाक जो है वो है जुल्म उद्वान से दूरी। जितना दूर आप जुल्म उद्वान से चले जाएंगे उतना आप अल्लाह के करीब चले जाएंगे, पहुंच जाएंगे। और अल्लाह के करीब पहुंचने का मतलब है अल्लाह आदिल है, आप में भी अदल की सिफत पैदा हो जाएगी और आप भी आदिल बन जाएंगे, ठीक है ना। तो इसी तरह हर चीज़ में ये कॉन्सेप्ट आदमी को समझने में मदद देता है। इसीलिए रिवायत में आया है, रिवायत में इसीलिए आया है, जब आदमी पहला गुनाह करता है, पहला गुनाह जब करता है तो उसका कल्ब जो होता है, कल्ब कहिए, माइंड कहिए, नफ्स कहिए, कुछ भी कहिए, उसके उस माइंड पे या उस कल्ब पे एक सियाह दाग पड़ जाता है, काला दाग, काला धब्बा पड़ जाता है, एक गुनाह जब करते पहला। फिर आप गुनाह करते जाइए, धब्बे पड़ते जाएंगे, जब धब्बे पड़ते जाएंगे तो धब्बे पड़ते जाएंगे का मतलब क्या है, मतलब है कि जितनी भी कल्ब की जगह है वो सब की सब धीरे धीरे सियाह से सियातर होती जाएगी, और जितनी ज़्यादा सियाह होती जाएगी उतना इंसान के लिए मुश्किल होता है नेक बनना, क्योंकि वो इस ज़ीरो से नेगेटिव की तरफ ही चला जा रहा है गुनाह की वजह से, ठीक है ना। लेकिन इंसान में ये खसूसियत है, इसमें इलास्टिसिटी है, लेकिन कुछ शराइत हैं और वो तज़के नफ्स के शराइत जो है उनको नज़र में रखते हुए पहले गुनाह एक एक करके छोड़ने पड़ते हैं। लेकिन उतना ही नहीं है, एक एक करके उधर छोड़ने पड़ते हैं, इधर एक एक कदम पॉजिटिव डायरेक्शन में चलना पड़ता है नेकियों की तरफ। गुनाह एक एक करके छोड़ते जा रहे हैं और नेकियां एक एक करके करते जाएंगे, और नतीजे क्या निकलेगा कि धीरे धीरे उस कल्ब से वो सियाही धुलती जाएगी, दूर होती जाएगी, और एक वक्त आएगा जबकि आपका कल्ब बिल्कुल साफ शफाफ हो जाएगा, उसी तरह जैसे पहले था। जबकि आदमी बचपने की मासूमियत में से जवानी और नौजवानी की अंधेर नगरी की तरफ चल पड़ा तो उसी तरह से उसी सूरत में बिल्कुल साफ शफाफ होगा। फिर उसमें सिर्फ एक चीज़ है और वो है जिला देना, जिला देना यानी रोशनी, नूरानियत अपने कल्ब की बढ़ाना रोज़ बरोज़। वो किससे होगा? हसनात से। जितना आप हसनात ज़्यादा आपसे सरजद हो जाएंगे, नेकियाँ आप करेंगे तो उतना नूरानियत इंसान की जो शख्सियत है उसका कल्ब जो है उस कल्ब में वो नूरानियत बढ़ती जाएगी, और जितना नूरानियत बढ़ती जाएगी उतना वो अल्लाह और अल्लाह वालों के करीब होता जाएगा, ठीक है ना। और यही तज़किए नफ्स है, गोया उसने जुल्म को छोड़ा पीछे, जुल्म से दूरी अख्तियार की और उसके बजाय अदल के करीब होता गया, और आखिरी लेवल जो अदल की होगी तो वहाँ पहुँच कर उसे मुकम्मल क़ुर्ब इलाही हासिल होगा, और वो ख़ासुल ख़ास बंदों को हासिल होता है जिन्होंने तहज़ीब नफ्स अपना हासिल किया। तो ये था इस बारे में थोड़ा सा वजाहत। अब हम आगे चलते हैं। मैंने कल वो कुरान की वो आयतें बताई थी तो जिनमें अल्लाह अपनी ज़ात से जुल्म की नफ़ी करता है, उसमें दो आयतें थी, एक फ़मा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम वलाकिन कानु अनफुसहुम यज़लिमून, पहली आयत सूरह रूम की 9वीं आयत, और दूसरी बिल्कुल इसके साथ मिलती जुलती वामा ज़लमहुमुल्लाह, और अल्लाह जुल्म नहीं करता है, वलाकिन कानु अनफुसहुम यज़लिमून, लेकिन ये गुनाहगार लोग जो हैं काफिरीन वगैरह, मुनाफिकीन, काफिरीन, गैबत करने वाले, गुनाह करने वाले, वही वलाकिन कानु, लेकिन यही लोग अनफुसहुम अपने नफ्सों पर यज़लिमून, जुल्म करते हैं।
ये सूरह अन्निहल की 33वीं आयत है, आयत। तो अब इससे आगे आज एक और आयत, और वो ये है, ये दो आयतें बताने से हमारा मतलब क्या था, हमारा मकसद ये था कि अल्लाह ने अपनी ज़ात से जुल्म की नफी की है। वो कहते हैं मैं जुल्म नहीं करता, ये लोग खुद अपने नफ्सों पर जुल्म करते हैं। जब जहन्नम में जाते भेजने पड़ते हैं फिर, तो वो मैंने थोड़े किया, उन्होंने खुद अपने नफ्सों पर जुल्म किया जहन्नम कमा के। तो गोया अपने ज़ात से वो जुल्म की नफी करता है, अल्लाह जुल्म नहीं करता। तो इस तरह से जो इशायरा का मजहब है अकीदे के अंदर, वो बातिल साबित होता है। आज एक और आयत शरीफा, और उसमें ये कि अल्लाह जुल्म के बजाय उसका उलट हुक्म देता है, जुल्म मत करो बल्कि उसका उलट। और ये आयत शरीफा ये है, इन्नल्लाह अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा, बेशक अल्लाह, यामुरो हुक्म देता है, यामुरो किस चीज़ का है हुक्म देता है, यामुरो बिल अदल वल एहसान, अदल का हुक्म तो देता है अल्लाह, बिल अदल वल एहसान, एहसान व अदल का हुक्म देता है अल्लाह, अल्लाह के कलाम में से ये है। वह और वह ईताए बख्शना, किनको, ज़िल क़ुरबा अपने रिश्तेदारों को, वह यनहा और नहे करता है, मना करता है, किस चीज़ से मना करता है, वह यनहा अनिल फाहशाए वल मुनकर, अनिल फाहशाए वल मुनकर, वल मुनकरे वल बागी और सरकशी से, फाहशी से, मुनकरात से, गुनाहों से, वल बागी और सरकशी और नाफरमानी से मना करता है, किस लिए करता है, लअल्लकुम शायद कि आप, लअल्लकुम तज़क्करून नसीहत पकड़ लो, शायद इससे आप नसीहत पकड़ लो। ये निहल की, सूरह निहल की 90वीं आयत है, 90 वर्स नंबर 90। सॉरी, यहाँ एक लफ्ज रह गया, वाल बागिये याइज़ुकुम, यहाँ याइज़ुकुम है और आपको नसीहत करता है, याइज़ुकुम, याइज़ुकुम इससे मना करता है, वह याइज़ुकुम और उसके बजाय आपको नसीहत करता है अच्छाई की, लअल्लकुम तज़क्करून शायद कि तुम लोग, शायद कि आप लोग, तज़क्करून नसीहत पकड़ोगे। समझ आ गई या नहीं? तो इसका मतलब क्या है, अब ये जो आयत शरीफ हमने कहा, तो ये कहने का मकसद क्या है, ये कहने का मकसद ये है कि जब कोई शख्स किसी चीज़ का हुक्म देता है, कैसे हो सकता है कि अल्लाह नेकी का हुक्म दे दे, अल्लाह नेकी का हुक्म दे दे लेकिन खुद उसका उलट काम करे। यानी अल्लाह किस चीज़ का हुक्म दे रहा है, अच्छाइयों का और बुराइयों से दूरी का, इन बुराइयों से दूरी का, एक दो और तीन, तीन बुराइयों से दूरी का हुक्म कर रहा है, और उसके बजाय
तीन चीज़ों का हुक्म देता है, अदल करो, एहसान करो और ज़बिल क़ुरबा जो आपके हैं रिश्तेदार हैं उनके साथ मेहरबानी और बख्शिश के साथ पेश आओ। तो कैसे हो सकता है कि अल्लाह जिस चीज़ का हुक्म दे खुद उसके उलट करे? तो इस तरह से भी इससे तो ज़्यादा ही अब वाज़े भी होता है और साबित भी होता है कि अल्लाह किसी सूरत में भी अदल के बग़ैर कोई और रवैया इख्तियार नहीं कर सकता है। तो इस तरह से पूरे तौर पर हम जो इशारा का नुक्ता नज़र है उसको बजा तौर पे रद्द कर रहे हैं। आखिरी पॉइंट, एक और पॉइंट, आखिरी नहीं बल्कि एक और पॉइंट, कुरान की नज़र में अदल की क्या अहमियत है कुरान की नज़र में, ये एक पॉइंट। और दूसरा पॉइंट, कुरान की नज़र में, कुरान की नज़र में इससे भी पता चलेगा मशीयती इलाही क्या है। जब हम देखेंगे कुरान की नज़र में अदालत का क्या मुकाम है, कुरान किस नज़र से अदालत को देखता है, अदल को देखता है, अगर वहाँ से भी हमें इशारे पॉजिटिव मिले तो हमें समझ आएगा कि अदल का मुकाम बहुत बहुत ऊंचा है, बहुत बुलंद है। आप जानते हैं कि अल्लाह ने, जैसे पिछली बार मैंने हदीस शरीफ बता दी कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की, कि अल्लाह की तरफ से दो हुज्जत है इंसानों पर, हुज्जत है एक है ज़ाहिरतुन और दूसरा है बातिनतुन, और ज़ाहिरतुन जो है वो है मुरसलीन अम्बिया और अइमा अलैहिस्सलाम, ये ज़ाहिर तौर पर खुदा की तरफ हुज्जत हैं, खुदा की तरफ से हुज्जत हैं, हिदायत हैं हमारे लिए। लेकिन वो एक और है बातिनी तौर पर हिदायत जो है, और वो है इंसान की अक्ल। और वहाँ हमने देख लिया कि इशारा का नुक्ता नज़र कि अक्ल पर भरोसा नहीं किया जा सकता वो भी बातिल है। अब आज हम जब देखेंगे कुरान का नुक्ता नज़र क्या है, यानी अल्लाह का एक और हमें मिलेगा रुझान क्या है, ख्वाहिश क्या है, मशीयत क्या है, तो वो इस चीज़ से पैगंबर और अंबिया को अल्लाह ने क्यों भेजा? कुरान खुद कहता है इन्ना अरसलना, इन्ना अरसलना, बेशक हमने भेजे रुसुलना, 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 तीनों जगह पेश, नहीं तीन जगह नहीं, यहाँ नहीं, रुसुलना क्योंकि मफूल, इन्ना अरसलना रुसुलना, हमने अपने रसूल भेजे अल्लाह फरमाता है बिल बयनात, बिल बयनात आयतों के साथ, निशानियों के साथ, बिल बयनात, और इस इतना ही नहीं, व अनजलना, और साथ में रसूलों के साथ में व अनजलना, हमने नाजिल भी किए माहूम उनके साथ, माहूम उनके साथ अल किताब, एक किताब नाजिल की अल किताब है, वाल मीज़ान और मीज़ान नाजिल किया हक व बातिल का, हक क्या है और बातिल क्या है, वाल मीज़ान एक तराजू, हक क्या है और बातिल क्या है, और किताब उसी किताब में वो मीज़ान बन रहा है, हक क्या चीज़ है और बातिल क्या चीज़, किस लिए, मकसद क्या है, या अल्लाह हमें बताइए, ए हमारे परवरदिगार हमें ये बताइए आपने ये काम किया, एक पैगंबरों को भेजा, रसूलों को, पैगंबरों को नहीं, रसूलों को भेजा और उनको सरीह निशानियों के साथ भेजा और उनके साथ एक किताब और उस किताब में मीज़ान भी भेजा, नेकी और बदी का, सवाब और इकाब का, समझ रहे ना, ये भी आपने भेज दिया, किस लिए, फरमा रहे हैं अल्लाह ताला ली यकूमा ताकि कायम करे, ली यकूमा अन्नास इंसानों के अंदर कायम करे, यकूम अन्नास उनके दरमियान कजाया का फैसला किया करें, किस चीज़ से कैसे करें,
बिलकिस्त, बिलकिस्त, ये अल हदीद की 25वीं आयत, अल हदीद की 25वीं आयत। किस्त जो होता है, किस्त यही होता है अदालत, ताकि अदालत के साथ, अदल के साथ लोगों के दरमियान फैसले किया करें, उनको अदालत की तरफ दावत दें। अब जब बेअसत का मकसद ही बेअसत अंबिया और बेअसत रसूल और बेअसत आइमा, इनके भेजने का जब मकसद ही यही है कि ये अदालती निज़ाम, अदल का निज़ाम कायम करें इंसानों के अंदर, अदालती निज़ाम, ताकि फैसले हो जाएं, किसी के साथ जुल्म ना हो जाए, हर किसी के साथ इंसाफ के साथ फैसले हुआ करें, हर किसी साथ इंसाफ का बर्ताव करें वो लोग, और माशरा जो बन जाएगा वो बिल्कुल जुल्म उद्वान से पाक हो जाएगा, कोई किसी पर जुल्म नहीं करेगा। तो इसका मतलब है कि पूरा सिस्टम जो है अल्लाह ताला के हादी भेजने का, अल्लाह ताला के हमारे पास अंबिया भेजने का, हमारे ऊपर अइमा की हुकूमत कायम करने का मकसद सिर्फ ये है कि अदालत कायम हो जाए। किस्त, वल्लाहु ला युहिब्बुल मुक्सितीन, वल्लाहु युहिब्बुल मुक्सितीन, और अल्लाह अदालत करने वालों को दोस्त रखता है। वला युहिब्बुल मुअतदीन, और ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता, जुल्म करने वालों को पसंद नहीं करता। जगह जगह कुरान में इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन, अल्लाह ताला मुहिब नहीं है, दोस्त नहीं रखता है किनको, मुअतदीन को, मुअतदीन जो जुल्म मुतअद्दी से काम लें, उनके उसके बजाय युहिब्बुल मुक्सितीन दोस्त रखता है उनको जो इंसाफ के साथ पेश आते हैं, लोगों के कजाया, लोगों के झगड़े अदालत के साथ, इंसाफ के साथ फैसल करते हैं। तो ऐसी सूरत में कैसे हम तसव्वुर कर सकते हैं अल्लाह अदालत के बजाय कोई और निज़ाम चाहते हैं, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है कि नहीं। तो ये आखिरी तकरीबन हमारा ये पॉइंट है, जल्दी में मुझे लगता है एक पॉइंट में आपको एक कहानी के तौर पर बताऊं, क्योंकि एक दो मिनट हैं अभी। एक बार ऐसा हुआ कि अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप जानते हैं अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास एक मशहूर सहाबी हैं और बड़े, मैंने बा हम क्या कहेंगे, बड़े काबिल सहाबी हैं, हज़रत अली अलैहिस्सलाम से बहुत सारे हदीसें उन्होंने रिवायत की हैं। एक बार वो गए हज़रत अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में मिलने के लिए, एक जगह है ज़ीक़ार, तो ज़ीक़ार में हज़रत अली बैठे थे, तो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास को पता था कि हज़रत अली कहाँ बैठते हैं, जब मैं जाऊँ उसे मिलने वो कहाँ होते हैं, तो वो चला गया उनकी खिदमत में। और ये कब का ज़माना था, ये तब का ज़माना जो खिलाफत थी हज़रत अली अलैहिस्सलाम की। तो देखा कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम खलीफा होकर अपनी ज्यूती को टांके लगा रहे हैं, समझ रहे ना, ज्यूती को सी रहे हैं, समझ रहे हैं कि नहीं समझ, अच्छा, अपनी ज्यूती को टांके लगा रहे हैं, टूटी फूटी ज्यूती फिर उसको ठीक करके फिर पहनेंगे, हमारी तरह नहीं कि 10-10 जूते हों और फिर भी 11वें और 12वें की बारी आएगी। तो जो ही हज़रत अली ने देखा कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास आए, तो अलैक सलैक के साथ ही कहा, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, तेरी नज़र में मेरी इस जूती की क्या कीमत होगी, मेरी इस जूती की कीमत क्या होगी। तो इब्न अब्बास ने जब देखा जूती को इधर से भी उधर से भी उधर से, कहा इसकी क्या कीमत होगी, कुछ भी तो नहीं, इसकी कीमत तो कुछ भी नहीं। हज़रत अली ने कहा इस पुरानी जूती की कीमत, ये जो मेरी पुरानी जूती है इसकी कीमत मेरी नज़र में तुम्हारी इस हुकूमत, यानी खिलाफत, तुम्हारी इस हुकूमत से ज़्यादा है,
यानी तुम्हारी जो हुकूमत में चला रहा हूँ, ये तो इस जूती सिक्के बराबर भी नहीं, उसकी इतनी भी कीमत इसकी नहीं। इल्ला, इसकी कीमत कैसे बढ़ती है? इल्ला ये कि इसके ज़रिए से, किसके ज़रिए से? हुकूमत के ज़रिए से अदालत कायम कर सकूँ। अगर मैंने इस हुकूमत के ज़रिए से अदालत कायम की तो फिर जूती से भी कम कीमत की नहीं रहती, बल्कि फिर इसकी कीमत बनती है। वरना अगर ऐसा नहीं हुआ, जैसे साबिक हुकूमतें थी, वरना इस हुकूमत से ज़्यादा कीमत है इस जूती मेरी की, पुरानी जूती की, जिसे आप कहते हो इसकी कोई कीमत नहीं। अब आप समझ गए होंगे कि अदालत की कितनी कीमत है, क्योंकि अदालत के लिए ही सारा निज़ाम अल्लाह ने कायम किया है, मज़हब वगैरह दीन का। तो ये है अदालत का मुकाम। आखिर दावाना अनिलहमदुल्ला रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह अव्वलन व आखिरन व ज़ाहिरन व बातिनन।